चलो बेटी, ये तुम सब तैयार हो जाए। कल मामा आए थे और बोले थे कि आज मेरा शादी है। उस शादी में तुम सबको तीनों को भी बुलाया है। जाओ जल्दी, तुम सब नहा कर धुआ कर जल्दी तैयार होकर आओ। चलिए हम तैयार होकर ताक रहे हैं। तुम बेटी क्यों देर लगा रही हो? आज हमारे भैया की शादी है। उस शादी में हम दोनों को बुलाया है। जाओ जल्दी से कम तैयार करा, तुम्हारे भैया की मामा की शादी है। चलो बेटी, हम तुम्हें कुछ श्रृंगार के सामान खरीद देता हूँ और चलता हूँ अपने भतीजे की शादी में। ठीक है माँ, चलो चलते हैं। नहीं, देखो देखो, चूड़ी वाली आ गई है। उससे चूड़ी ले लेता हूँ ताकि हम सबका बाजार नहीं जाना पड़े। आ ही गए तो दिखाओ कैसा तुम्हारा चूड़ी है। क्या तुम्हें नहीं जाना है? नहीं मम्मी, हमको भी ले चलो। मैं यहाँ क्या करूँगी? मैं भी तो तैयार हो गई हूँ। ठीक है चलो, तुम भी चलो मेरे साथ। Hello friends, welcome to my YouTube channel. Please subscribe and press Hello friends, welcome to my YouTube channel. Please subscribe and press bell icon. Like, share and comment on the video. Hello friends, welcome to my YouTube channel. Please subscribe and press bell icon. Like, share and comment on the video. अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।